स्वागत है आप सभी लोगों का। तो आज हम आ चुके हैं 26वें दिन अपने 100 डेज चैलेंज के। तो चलते हैं अब जिम और करते हैं एक्सरसाइज। आज है हमारा लेग डे, आज है सैटरडे। तो आज फ्रीली होके हमें लेग डे मारनी है। रात को सोते हैं, ऑफिस जाना नहीं होता। तो देखते हैं अब कितना दर्द होता है। आज तीसरा लेग डे है हमारा। तो चलिए गाइस चलते हैं जिम। तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और कमेंट में मोटिवेशन दीजिए इस मोटे वेट को। तो चलिए चल चुके हैं हम जिम में। और गाइस देख सकते हो आकाश भाई आते घनी मुझसे पहले ही आ गए थे। तो आज हमारा लेग डे, आज लेग में मारनी है बहुत सारी एक्सरसाइज। आज बिल्कुल ही फाड़ देनी है लेग में। आ चुके हैं हमारे सनी भाई लाइन में। भाई सभी लोग लेग मारते हैं सैटरडे को, क्योंकि संडे की छुट्टी रहती है, आराम मिल जाता। डर गया मैं यार। तो गाइस आज ऑफिस है भाई, देख रहे हो लेग में। अभी तो केवल एक ही मारी है, अब ऑफिस हो चुकी है भाई। पसीने देखो, अभी तो ये मारनी बाकी है। आका भाई मार रहा है, अभी मैं भी मारूंगा। इसको मारते हैं हम 4 सेट और वो भी 3 तरीके से। तो आज बहुत ज़्यादा ऑफिस हो रही है। लेग वाला दिन सबसे खतरनाक दिन होता है। हल्का सा ना सही है मैं लूँगा। भाई सबसे ज़्यादा खतरनाक एक्सरसाइज लगती है मुझे। आगा भाई मारा भाई, मुझ पर तो पड़ती भी ना आए। बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। और वो दूसरे पैर से मार रहे हैं। ओ भाई आज बिकट गर्मी है, बिकट गर्मी। देख रहे हो मैंने शर्ट भी उतार दी। बिकट गर्मी है आज। आगा भाई हाथ नहीं मारना है पसीना बहाने में भाई। हमारे छोटू भाई जिम करने हैं भाई, सबसे ज़्यादा खतरनाक वेट उठा रहे हैं। हाँ भाई मारो, हाँ भाई मारो। ये
मारो काल है। मारो मारो ये थक गए बस। भाई लोग देखो आज हमारी जिम में कितनी भीड़ है, क्योंकि आज मैं हूँ लेट। देखो पूरी जिम भरी हुई है हमारी। आप लोग सोचते हो कि मैं अकेले एक्सरसाइज करूँ, पूरी जिम भरी हुई है आज। और एक से एक तगड़ा बॉडी बिल्डर है हमारी जिम में। और सबसे बड़े बॉडी बिल्डर जी हैं, ये आ रहे हैं। ये देखो भाई टमाटे। और मैंने अभी आप सभी लोगों को छोटा बॉडी बिल्डर दिखाया ही था, तो बहुत ही मेहनत कर रहा है, कड़ी मेहनत आई है। ये देखो बॉडी है, बॉडी ये भाई बिकट भीड़ है। और आज गर्मी है बिकट, मैंने तो शर्ट भी उतार दी, बिकट गर्मी है आज। भाई मारा है टिप्स ये आज बिकट हार्ड लैग मार दी हमने, बहुत ही हार्ड वाली, जैसे तो पसीना हो गया था आज, हालत ख़राब है। तो हम मिलते सोमवार को, तो बने रहना हमारी वीडियो में, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बाय बाय बाय।